बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामुलैका या सैयदी या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामुलैका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामुलैका या नबीअल्लाह अस्सलातु वस्सलामुलैका या नूरल्लाह। मौजूद मोहतरम सामीन नाजरीन, हक प्रोडक्शन की छठी सालगिरह के मौके पर आपका मेज़बान खावर बशीर भट्ट हाज़िर खिदमत है। इस सालगिरह के मौके पर एक इख्तसार से मुनक्कदा रूह परवर पुरवकार तकरीब जिसके आगाज़ की तरफ बढ़ूँगा कि ऐसा करम देखा नहीं ऐसी अता देखी नहीं, ऐसा करम देखा नहीं ऐसी अता देखी नहीं, मुझ पर करम करते गए मेरी खता देखी नहीं। आइए, मैं इब्तदा पे मुल्तजी हूँ शहर गुजरात के नौजवान कारी कुरान ज़ीनतुल कुर्रा नजमुल कुर्रा जनाब कारी मोहसिन रज़ा कादरी साहब से कि आप सहीफ़ा इन कलाम कलाम नूर की तलावत से का शर्फ हासिल करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं सबसे पहले हक प्रोडक्शन की पूरी टीम जिनकी आज छठी सालगिरह के मौका पर हम सबको मदु किया गया, मैं इनके लिए और पूरी टीम के लिए दुआगो हूँ कि अल्लाह ताला की ज़ात मुस्तकबिल में मसीद इनको कामयाबियों से हमकिनार फरमाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। الميزان
صدق الله العظيم. جزاكم الله. معزز سامعین, رب تعالیٰ کا کروڑ ہے شکر ہے کہ جس کی توفیق سے اور اس کے محبوب نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نلان پاک کے صدقے اور مشاخ عظام اور پیران کرام کی محبتوں سے حق پروڈکشن نے ان 6 سالوں میں جو مقام بنایا وہ خالصتاً اللہ کی توفیق اور اس کے محبوب کی عشق میں ڈوب کر یہ مقام انہوں نے حاصل کیا. ہماری اس پروقار مختصر سی تقریب میں نعت خواں بھی ہیں, کچھ ایسے مہمان بھی ہیں جو اس 6 سالہ سفر میں معاونین بھی تھے, دعا گو بھی تھے اور ان کا تعاون حق پروڈکشن کے ساتھ ہمیشہ رہا. آئیے اس سے پہلے کہ نعت کی طرف چلیں, میں اپنے پہلے معزز مہمان جناب حافظ محمد شفیق آرزو صاحب سے درخواست کروں گا, وہ بھی 6 سال حق پروڈکشن کے دعا گو رہے تو انہیں ملتجی ہوں کہ وہ اس سالگرہ کے موقع پہ اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا خاتم النبیین. بحمدہ تعالی میں حق پروڈکشن کی پوری ٹیم اور ان کے رفاقا کو 6ویں سالگرہ پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں اور خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ ان دو صحباب کی انتھک محنتوں سے حق پروڈکشن کا نام نہ ضلع گجرات میں رہا بلکہ الحمدللہ پورے پنجاب میں, پنجاب بھر میں ان کا نام گونج رہا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو مزید استطاعت فرمائے اور یوٹیوب چینل کے ذریعے پوری دنیا میں حق پروڈکشن کو سنا جاتا ہے, دیکھا جاتا ہے. میں ان تمام دیکھنے سننے والوں کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں جن کی وجہ سے آج حق پروڈکشن اپنے 6 سال مکمل کر چکی ہے. اللہ تعالیٰ حق پروڈکشن کو مزید استطاعت فرمائے. وما علینا الا البلاغ. ماشاء اللہ, یہ تھے جناب محترم برادر عزیز محمد شفیق آرزو صاحب. محمد کم سے پہلے تخلیق کر کے وہ اپنے فن کا میلہ دیکھتا تھا, محمد کن سے پہلے تخلیق کر کے وہ اپنے فن کا میلہ دیکھتا تھا. صدیوں بعد بھیجا اسے لیکن اس سے پہلے اکیلے کو اکیلا دیکھتا تھا. اس ذات پہ خراج پیش کرنے کے بعد میں ملتجی ہوں پہلے ثنا خان رسول جو ہماری اس پروقار تقریب میں موجود ہیں جناب محمد افضال چشتی صاحب سے کہ بارگاہ سید الکونین مدحت خیر الانعام کا شرف حاصل کریں. جناب محترم محمد افضال چشتی صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. آج ماشاءاللہ 6ویں سالانہ یہ سالگرہ, 6ویں سالگرہ کے موقع پر ہم سب حاضر ہیں. میں حق پروڈکشن کی پوری ٹیم کو اپنی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں اللہ پاک ان کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا, اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا, اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا. میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا, میرے سرکار میری بات
बनाए रखना। और मैंने माना के सरकार निभाए रखना। और आपकी याद से आबाद हुआ दिल मेरा, आपकी याद से आबाद हुआ दिल मेरा। बंदा परवर मेरी हस्ती को बसाए रखना, बंदा परवर मेरी हस्ती को बसाए रखना। और मक्ता शायद इस राह से खालिद मेरे आका गुजरे, शायद इस राह से खालिद मेरे आका गुजरे। अपनी पलकों को सरे राह बिछाए रखना, अपनी पलकों को सरे राह बिछाए रखना। अपने दामा शफात में छुपाए रखना। मेरी सरकार मेरी बात बनाए रखना। माशाल्लाह माशाल्लाह। अली मर्तबत सामीन और नाजरीन, मोहम्मद अफजाल चिश्ती साहब मिदहत खैरुल अनाम का शर्फ हासिल कर रहे थे। मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, दुआगो हूँ उन सामीन और नाजरीन का, उन लोगों का जिन्होंने हक प्रोडक्शन के चैनल को सब्सक्राइब किया। आज का दिन असल में उन लोगों का दिन है, मैं उनको खराज अतीत पेश करना चाहता हूँ कि जिनकी दुआओं से, जिनके तावन से हक प्रोडक्शन अपनी ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर होते हुए देख रहा है। और आने वाले वक्त में भी ऐसे हसीन ख्वाब फ़कत और फ़कत आपकी दुआओं के लिए, आपके तावन से मुंसलिक करते हुए ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया है। आइए अब मैं दरख्वास्त करूँगा एक ऐसी हस्ती जो हक प्रोडक्शन के साथ लम्हा लम्हा साथ रही, जिसकी दुआएँ, जिनका तावन हर वक्त हक प्रोडक्शन के साथ रहा। जनाब बड़ी मशहूर और मकबूल हस्ती हैं गुजरात की डाउन लाइट्स के रूए रवां, जनाब मौलवी फिदा हुसैन अजीमी साहब से। अस्सलामु अलैकुम जनाब, मैं चाहूँगा कि आपका बड़ा साथ रहा इस पूरी टीम के साथ, तो इस खुशी के मौके पे आप भी अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह वाला आलिका व सहाबी के हबीबल्लाह। माशाल्लाह जी, बहुत खूब इन छठे इनकी सालगिरह पर मैं इनको मुबारकबाद पेश करता हूं और अल्लाह ताला से इनके लिए दुआगो हूं कि अल्लाह पाक इनको मज़ीद बुलंदियाँ और कामरानियाँ अता फरमाए।
बहुत शुक्रिया जी मौलवी फिदाल हुसैन अजीमी साहब आपका। ग्रामी कदर हजरात, मैं आगे अपने मेहमान को दावत देने से पहले उस टीम का जिक्र करना चाहता हूँ कि जो एक कबीले की सूरत में 6 साल यकजा रही और इसने बड़ी मेहनत और जस्तजू से अपनी प्रोडक्शन टीम का एक मकाम बनाया। उसमें मैं सबसे पहले जिक्र करना चाहूँगा चीफ एग्जीक्यूटिव जनाब मोहतर शमाइदर शबाज साहब, नौजवान हैं, बड़े मेहनतकश हैं और इस टीम में उनका एक रीढ़ की हड्डी का किरदार है। मैं ज़ाती तौर पे भी, मेहमानों की तरफ से भी और अपने सब्सक्राइबर जो हमारे 6 साल हमारे मुख्तलिफ प्रोग्राम को देखते रहे उनकी तरफ से भी इस नौजवान को खराज अदीदत पेश करता हूँ। उसके बाद आर्गेनाइज़र किसी तारफ़ के मताज नहीं है, माशाल्लाह सीना इश्क नबी से मुकम्मल मामूर है। और मेरी मुराद है उस्मान रज़ा कादरी साहब से कि अल्लाह ताला उनको भी इतनी बुलंदियाँ अता करे जो ख्वाब उन्होंने अपनी इस टीम के लिए देख रखे हैं। मौला करीम उसमें हम दवागो हैं कि अल्लाह ताला इनका मुआवन और मददगार हो। इनके आर्गेनाइज़र और साउंड ऑपरेटर मेरी मुराद जनाब मोहतरम तारक महमूद दुदरा साहब हैं और फेमस ऑपरेटर जनाब उस्ताद असद अली टोनी साहब का जिक्र करूँगा। इसके अलावा कैमरामैन की एक टीम जो खूबसूरती से हमारे प्रोग्राम को आगे टेलीकास्ट करती रही, उसमें मलक साजद अली साहब, नफीस अहमद बाजवा साहब, शाकर अजीज़ साहब और मियां सुफियान ज़ुबैर साहब। यहाँ मैं अपने ड्रोन ऑपरेटर तसव्वुर अहमद साहब को भी खराज अकीदत पेश करूँगा। और आखिर में उन मुआमरीन का जिक्र ना करूँ तो ये बखीली होगी कि जिनकी मोहब्बतों का हमेशा इस टीम के साथ आमर रहा, उसमें जैसे मैंने पहले जिक्र किया मौलवी फदा हुसैन अजीमी साहब, डॉक्टर मोहम्मद शफीक सलीमी साहब, हाफज मोहम्मद शफीक आरजू साहब, ये वो अहबाब हैं कि जो इस काफ़िले के साथ हम वक्त कंधे से कंधा मिलाकर चल रहे हैं। मेरी दुआ है अल्लाह ताला इस टीम पे अपनी ख़ास बरकतों का नज़ूल करे, इनको मज़ीद कामयाबियों से मुस्तफीद फरमाए। आइए चलते हैं इकनात की तरफ। गुजरात शहर के मारूफ और मकबूल सनाहा हमारे दरमियान मौजूद हैं। मैं मुल्तजी हूँ सना खान रसूल जनाब चौधरी शबीर अहमद वड़ाए साहब से कि वह अपने अंदाज में बारगाह सैयदुल कौनैन हाजरी का शर्फ हासिल करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन मुबारक वसल्लम। बहुत मुबारकबाद के मुस्तक हैं हक प्रोडक्शन की टीम जिन्होंने साल हा साल की मेहनत से इस प्रोडक्शन को अरूज पर पहुंचाया और लाखों सुनने और देखने वालों को इश्क रसूल से मुस्तफीज किया। अल्लाह ताला इनकी ये काबिश अपनी बागाह में कबूल फरमाए और इन्हें और बुलंदियां और अरूज अता फरमाए। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। जितना दिया सरकार ने मुझको इतनी मेरी औकात नहीं। जितना दिया सरकार ने मुझे इतनी मेरी औकात नहीं। ये तो करम है उनका वरना मुझ में तो जितना दिया सरकार ने मुझको तू भी वही
सबकी बिगड़ी बनती है, तू भी वही पे आज से बनती है। एक तेरी तकदीर बनाना, उनके लिए कुछ बात नहीं। एक तेरी तकदीर बनाना, उनके लिए कुछ बात नहीं। ये तो करम है उनका वरना, इश्क शाह बतहा से पहले मुफलिस आन था मैं। इश्क शाह बतहा से पहले मुफलिस आन था मैं। नाम मोहम्मद के मैं अब वो मेरे हालात नहीं। जितना दिया सरकार ने मुझको, जिक्र नबी में दिल जो गुजरे वो दिल सबसे बेहतर है। जिक्र नबी में दिल जो गुजरे वो दिल सबसे बेहतर है। याद नबी में रात जो गुजरे उससे बेहतर रात नहीं। ये तो करम है उनका वरना। गौर तो कर सरकार की तुझे पर कैसी खास इनायत है। गौर तो कर सरकार की तुझे पर कैसी खास इनायत है। कौसर तू है उनका सनाखान, ये मामूली बात नहीं। कौसर तू है उनका सनाखान, ये मामूली बात नहीं। ये तो करम है उनका वरना, मुझ में तो ऐसी बात नहीं। जितना दिया सरकार ने मुझे। माशाल्लाह माशाल्लाह। अज़ीज़ुल क़द्र नाज़रीन,
शॉर्ट नोटिस पर मुनक्कदा ये खुशियों भरी छठी सालगिरह की तकरीब हक प्रोडक्शन की इनेकाद पजीर है। मेरे प्राइवेट आईडी में अमेरिका से, इटली से, स्पेन से, जर्मनी से दोस्त जो है वो शिकवा भी कर रहे हैं और मुबारकबाद भी पेश कर रहे हैं। शिकवा के उन्हें पहले से मुतला नहीं किया गया और खुश इस बात पे हैं कि वो किसी न किसी तरह से इस सालगिरह की तकरीब में शामिल हैं। मैं आप सब का शुक्रिया अदा करता हूँ, आप हमारे लिए दुआगो हैं, आप सब अभी भी इस प्रोग्राम को देख रहे हैं। इस फॉर्मेट में जो इख्तसार से मुनक़्क़दा है, इसके बाद हम अपनी खुशियों के साथ अपने दफ्तर में मौजूद जितने भी हमारे दोस्त अहबाब हैं वो मिलकर केक काटेंगे इस खुशी पे छठी सालगिरह का। उसके बाद दुआ यहाँ भी होगी और आपसे मुल्तजी रहेंगे कि आप हमेशा, पहले भी हमें दुआओं में याद रखते रहे हैं, आगे भी हमें अपनी आरा से भी आगाह करते रहिए और अपनी दुआओं से भी हमें अपनी दुआओं में भी शामिल हाल रखिए। आइए, मैं मुल्तजी हूँ अपने एक और करीबी दोस्त साथी जनाब मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद शफीक सलीमी साहब से कि इस खुशी के मौके पर वो भी अपने दिल की बात कहना चाहते हैं। अल्लाह मिन शैतान रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम, सलातु व सलाम अलैक या रसूलल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या हबीबल्लाह। मैं हक प्रोडक्शन की पूरी टीम को छठी सालगिरह के मौका पर दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ और मुस्तकबिल में मज़ीद कामयाबी और कामरानी के लिए दुआगो हूँ कि अल्लाह ताला इस पूरी टीम को पूरी दुनिया में कामयाबी और कामरानी से हमकनार करे। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया जी। इससे पहले कि मैं अपनी तकरीब की असल जो हमारी खुशी है केक काटने की उसकी तरफ चलूं, मैं वजाहती स्टेटमेंट देना चाहता हूं। इस साल के साथ के हक प्रोडक्शन के चार चैनल्स हैं, वो मैं उनके आपसे तारफ कर देता हूं। पहले पे हक प्रोडक्शन, ये पहला चैनल है। हक प्रोडक्शन टीवी ऑफिशियल, ये दूसरा है। हक प्रोडक्शन 4K, ये तीसरा है। और हक प्रोडक्शन 786, ये चार चैनल हैं जिसे आप सब्सक्राइब करते रहें। और जितने प्रोग्राम हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अब सिर्फ बात गुजरात तक, आज पंजाब तक, गुजरात पाकिस्तान तक नहीं रही बल्कि अब बात पूरे आलम इस्लाम में हक प्रोडक्शन एक पहचान बन चुका है। ये प्रोडक्शन लोगों के दिलों में बस चुकी है। इसकी टीम के नाम लोगों को अजबर याद हैं। लोग एक एक मेंबर के लिए दुआएं कर भी रहे हैं, दुआएं भेज भी रहे हैं। मैं उन सब का ज़ाती तौर पर प्रोडक्शन की तरफ से मशकूर और ममनून हूं। आपके तामन से, आपकी मदद से, आपकी शाबाशी से हमारा हर आगे बढ़ने वाला कदम अल्लाह की रहमतों और उसके नबी के नालाने पाक के सकते बरकतों का हमारे लिए हमेशा शामिल हाल रहेगा। आइए, मैं चीफ एडेक्टिव आर्गेनाइज़र मावनीन सना खान सबसे गुजारिश करूंगा कि वो केक काटने की तकरीब में ज़रा इकट्ठे हो जाएं। उस्मान जी तुम इतने मेरे कोल आओ ना, आप सब इतने हो जाओ। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदना मोहम्मदिन व मौलाना मोहम्मदिन बेयददे कुल्ले ज़र्रति अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदना मोहम्मदिन व मौलाना मोहम्मदिन बे अददे कुल्ले ज़र्रति अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदना।
बरकत अता फरमा, हमारा यहाँ सबका मिल बैठना जमा होना अपनी बारगाह में दर्जे कबूलियत अता फरमा। ए माली को मौला, इन्होंने जितनी प्यारी और जितनी मोहब्बत के साथ ए माली को मौला ये महफिल सजाई है, ए माली को मौला इस महफिल पाक के सदक़े से इनके कारोबार के अंदर मजीद बरकतें अता फरमा। ए माली को मौला हम सब के ऊपर अपनी करम नवाजी फरमा। ए माली को मौला ये हक प्रोडक्शन की पूरी टीम को ए माली को मौला इसी तरह कामयाबियों कामरानियाँ अता फरमा। ए माली को मौला यहाँ जितने भी दोस्त अहबाब आए हैं, जो जो परेशान हाल है सब की परेशानियों को दूर फरमा, जो तंग दस्त हैं उनकी तंग दस्तियों को दूर फरमा, जो जो बीमार हैं सबको शफाए कुल्ली अता फरमा। हम सब के ऊपर अपनी करम नवाजी फरमा, हमें आका अलैहिस्सलाम के नक्शे कदम पे चलने की तौफीक अता फरमा। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन।